करो, सामने देखना, थोड़ा सा ऊपर। वेरी गुड, नाइस, बस गुड। मैं कुछ एक्सरसाइज बताऊंगा आपको, नेक के लिए, शोल्डर के लिए और बैक के लिए। ये चीज़ें फॉलो करनी है, ठीक है? बस सांस लो, आउट, गुड, ओके, इजी, सांस लो, आउट, ठीक है? आराम से एकदम, वेरी गुड, इजी, लूज, आउट, वेरी गुड, ऐसे ही रखना, लूज, रिलैक्स, यस, लूज, ढीला, सांस लो, लूज छोड़ो, बॉडी को लूज छोड़ना, सांस लो, आउट, ओके, एक और सांस लो, आउट,